हेलो दोस्तों, हमने इस चैनल पे पहले भी बहुत सारे गेमिंग कीबोर्ड का रिव्यू कर चुका हूँ, बट वो सब सही मैकेनिकल था, मतलब कि मेम्ब्रेन कीबोर्ड बट मैकेनिकल टाइप फील। सो दोस्तों, आज मेरे पास है रिसेंटली लॉन्च हाईली डिमांडेड गेमिंग बजट कीबोर्ड जो कि है HP की तरफ से, और द प्रोडक्ट इज HP GK320। और हाँ दोस्तों, इस कीबोर्ड में मिलते हैं आपको बहुत सारे पसंदीदा फीचर्स और RGB इफेक्ट। तो दोस्तों आइए और देखते हैं क्या कुछ मिलते हैं इसके अंदर से। सो हे टेकी फोक, मैं हूँ सौदीप। विदाउट फर्दर एनी डिले, लेट्स स्ट्रेट गेट इनटू द वीडियो। दोस्तों, बॉक्स कुछ इस तरीके को देखने को मिलेंगे, जिसमें कि आई की तरफ ब्रांडिंग इस साइड पे प्रोवाइडेड ब्लू स्विच के बारे में दी गई है, और पीछे देखा जाए तो मिलती है स्पेसिफिकेशन और चाइनीज में फुंगसांग यूंगचू फंगशू। जोक से पट पहले बॉक्स खोलते हैं। तो दोस्तों पहले मिलते हैं द मेन यूनिट, देन प्रोडक्ट सेफ्टी की। कोई भी अगर चुराने आए तो आप प्रोटेक्ट कर पाओगे। एक्चुअली दोस्तों ये है की रिमूवर। देन आपको मिल जाएंगे प्रोडक्ट नोटिस, वारंटी कार्ड, यूनिवर्सल सपोर्ट कार्ड और लास्ट में एक ज्ञान बांटने वाली पुस्तकें। ऑलराइट दोस्तों, आई प्रोडक्ट की लुक देखा जाए तो ओहो, टिपिकल HP क्लासी टाइप का लुक देखने को मिल जाएंगे, बोले तो बॉक्सी टाइप मॉडल। और ओ भाई साहब, कॉम्पैक्ट डिज़ाइन के लिए वेट कुछ ज़्यादा ही महसूस होती है, लगभग 870 ग्राम का मिलती है। तो दोस्तों लुक तो एज सच मेरे को कुछ अट्रैक्टिव नहीं लगा, बट बिल्ड देखा जाए तो अच्छी खासी रफ एंड टफ सॉलिड प्लास्टिक बॉडी मिलते हैं, और हाँ क्वालिटी अच्छी है। उसके साथ इसमें 1.8 मीटर लॉन्ग नॉर्मल रबर की केबल प्रोवाइड की गई है। तो हाँ दोस्तों, यहाँ पर ब्रेडेड केबल नहीं मिलती, बट नॉर्मल से थोड़ा मोटा केबल दी गई है। और हाँ, USB प्लग गोल्ड प्लेटेड है, तो रस्ट वगैरह आने की चांसेस नहीं है। अभी दोस्तों इसमें 104 कीज़ देखने को मिलते हैं, जो कि 50 मिलियन की स्ट्रोक लाइफ स्पैन के साथ देखने को मिल जाएंगे। उसके साथ इंडिविजुअल कीज़ की ट्रैवल सिर्फ 4 mm देखने को मिलती है, तो आपका टाइपिंग्स को एनहांस करती है, और भी लगभग सिर्फ 60 ग्राम फोर्स पे ही की फ्रीज हो जाती है। तो भाई साहब, अभी से अपना गुस्सा कीज़ पर नहीं दिखाने का, एंटर को प्यार से दबाने का। ऑलराइट दोस्तों, अभी इसका बेस देखा जाए तो वही प्लास्टिक की बनी हुई है, और चारों कॉर्नर में नॉन स्किड टेफ्लॉन सपोर्ट दी गई है। उसके साथ सिंगल हाइट टिल्टेड लेग प्रोवाइड की गई है। ओके दोस्तों, अभी इस कीबोर्ड के साथ बहुत सारे फंक्शनलिटी एंड मल्टीमीडिया शॉर्टकट्स दी गई है, जिसको फंक्शन की के साथ F1 से लेकर F12 कीज के साथ प्रोवाइड की गई है, जैसे कि और हाँ दोस्तों, इस कीबोर्ड के साथ आपको 6 एंटी घोस्टिंग कीज़ का सपोर्ट मिलती है, और आप फंक्शन प्लस प्रिंट स्क्रीन से ऑन कर सकते हो, एंड फंक्शन प्लस स्क्रीन लॉक से एंटी घोस्टिंग कीज़ लॉक भी कर पाओगे। तो ये थोड़ा नया फंक्शनलिटी मिलते हैं आपको। ऑलराइट दोस्तों, अभी आते हैं इस कीबोर्ड का मेन हाईलाइट, जो कि है RGB इफेक्ट। भाई साहब, आज तक मैंने किसी भी दूसरे कीबोर्ड में इतनी सारी RGB इफेक्ट तो नहीं देखा। हाँ दोस्तों, इसमें 28 डिफ़ॉल्ट RGB इफेक्ट, 2 सेल्फ डिज़ाइन इफेक्ट और एक कस्टम बैकलाइट रिकॉर्ड इफेक्ट। तो कुल मिला के 28 + 2 + 1 टोटल 31 RGB इफेक्ट आपको इस कीबोर्ड में देखने को मिल जाएंगे। आई नो लिस्ट थोड़ी लंबी है, बट आप लोगों को दिखाना तो बनती ही है। सो लेट्स काउंट अप।
और दोस्तों फंक्शन प्लस 9 एंड फंक्शन प्लस 0 से सेल्फ डिजाइन RGB मिलती है और फंक्शन प्लस N की से कोई भी कस्टम बैकलाइट को आप रिकॉर्ड कर पाओगे फॉर फर्दर क्विक एक्सेस। और फंक्शन प्लस एस्केप से बैक टू रिकॉर्ड मतलब कि आप डिफ़ॉल्ट पे आ जाते हो। उसके साथ फंक्शन प्लस एरो अप से ब्राइटनेस हाई, फंक्शन प्लस एरो डाउन से ब्राइटनेस डाउन होती है। और दोस्तों इसमें 5 लेवल ऑफ ब्राइटनेस मिल जाती है। उसके साथ फंक्शन प्लस राइट एरो से स्पीड अप एंड फंक्शन प्लस लेफ्ट एरो से स्पीड डाउन हो जाती है। अभी दोस्तों RGB इफेक्ट तो हमने देख लिया, बट मैकेनिकल कीबोर्ड का और एक इम्पोर्टेंट हाईलाइट जो कि है इसका की साउंड, तो उसको थोड़ा चेक कर लेते हैं। वाओ भाई, साउंड तो A1 मिलते हैं, उसके साथ एक क्लिकी टैक्टाइल स्ट्रोक भी मिलते हैं। ऑलराइट, अभी कुछ टाइप कर लेते हैं। हे टेकी फोक, दिस इज सौदीप, वेलकम ऑल टू द चैनल, सब्सक्राइब नाउ फॉर मोर इंटरेस्टिंग वीडियोस। तो दोस्तों देखा आपने कितना बढ़िया रिस्पॉन्स मिलती है इस कीबोर्ड के साथ। और दोस्तों इसमें ब्लू स्विच की फैसिलिटी प्रोवाइड की गई है। वेट, अभी आप देख सकते हो। और ब्लू स्विच का फ़ायदा ही यही है कि इसका लाइफ स्पैन बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, जो कि इसमें 50 मिलियन है, मतलब कि 5 करोड़ टाइम्स। तो ये तो मोर देन इनफ है मेरे हिसाब से। और दोस्तों ब्लू स्विचेस होने के लिए इसका एक्चुएशन पॉइंट सिर्फ 2.4 mm है और अप टू 4 mm तक ट्रैवल करती है। तो ये एज अ गेमर के लिए थोड़ा यूज़फुल रहता है। तो अभी आप शायद से सोच रहे होंगे कि ये एक्चुएशन क्या है, इसके साथ क्या लेना देना। बेसिकली एक्चुएशन का पीछे का इंजीनियरिंग जानना है तो कमेंट डाउन बिलो, आई विल डेफिनेटली मेक अ सेपरेट वीडियो फॉर दैट टॉपिक। ऑलराइट दोस्तों, कीबोर्ड का कुंडली तो बहुत छानबीन कर लिया। तो अभी आते हैं इसका प्राइसिंग के बारे में। तो यार लॉन्चिंग के टाइम इसका प्राइस था लगभग 2500 के आसपास, बट अभी थोड़ा प्राइस ड्रॉप हो गया है, तो आपको अराउंड 1500 के आसपास देखने को मिल जाएंगे ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन से। ओके दोस्तों, अभी अगर मेरा ओपिनियन देखा जाए तो HP का मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड हमने पहले बार रिव्यू किया और मेरा जो एक्सपीरियंस रहा वो सच में बढ़िया था। देखा जाए तो 1500 में मैकेनिकल कीबोर्ड जिसमें कि बहुत सारे RGB इफेक्ट और ब्लू स्विचेस देखने को मिलते हैं, और हाँ उसके साथ इसका बिल्ड क्वालिटी सॉलिड रफ टॉप देखने को मिलते हैं। बट थोड़ा बहुत ड्रॉबैक्स भी है मेरे हिसाब से, जो कि इसका लुक मुझे एज सच कुछ खास अट्रैक्टिव नहीं लगा। उसके साथ हाइट थोड़ा ज़्यादा मिलती तो लॉन्ग टाइम तक गेमिंग और टाइपिंग वगैरह करने में थोड़ा दिक्कत आ सकती है। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट, एक्चुएशन पॉइंट और फोर्स कम होने की वजह से क्विक टाइपिंग और हेवी गेमिंग के दौरान ना जानते हुए भी कभी कभार दूसरे स्विच भी प्रेस हो जाती है। बट ये सभी तो माइनर्स इशू है, किसी किसी को लग सकती है ड्रॉबैक्स और किसी किसी को नहीं। तो ओवरऑल प्राइस सेगमेंट को देखते हुए मैं तो इसको बिल्कुल वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट बोलूँगा और आप लोगों को बेझिझक रिकमेंड करता हूँ, क्योंकि मेरे हिसाब से इस प्राइस रेंज में शायद कम ही कीबोर्ड देखने को मिलेंगे जो इतना सारा फीचर्स प्रोवाइड करते होंगे। पहले इसको रख देता हूँ यार, बहुत हेवी है, अभी से ही मेरा हाथ दुखने लगा है। सो यस, मेरे तरफ से बिल्कुल रिकमेंडेड प्रोडक्ट है और बेस्ट बाइंग लिंक गिवन इन द डिस्क्रिप्शन, गो एंड चेक इट आउट राइट नाउ। तो गाइस, कैसा लगा आपको ये वीडियो कमेंट करके जरूर बताना, और वीडियो अगर अच्छी लगी तो गिव इट अ थम्स अप, डू शेयर एंड सब्सक्राइब द चैनल, ऑल्सो प्रेस द बेल नोटिफिकेशन फॉर अपकमिंग मोर इंटरेस्टिंग वीडियोस। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में कोई नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड गुड बाय।